वैसे कितनी टाइम है वैसे शुरू होता है। गर्दन बिल्कुल लूज छोड़ दो। डीप ब्रेथ, सामने वाला को मतलब Out. कहाँ बैठे हैं उसको जिस रेस्पॉन्स डीप ब्रेथ, आउट, आउट, डीप ब्रेथ, आउट, बिल्कुल लूज, बिल्कुल लूज। सीधे गर्दन बिल्कुल लूज छोड़ दो, बिल्कुल लूज, ढीला छोड़ो, बिल्कुल ढीला छोड़ो, बिल्कुल ढीला।